सत श्री अकाल जी। मेरा नाम परमीत कौर है। मेरी उम्र 13 साल की है। मैनू पिछले 6 साल तो सीजन एलर्जी की प्रॉब्लम सी। अखां चों पानी, नक्क चों पानी, साह लैन की दिक्कत हुंदी सी। ते जद मैं अपने स्कूल जाती हुंदी सी, मैनू पढ़ाई करदी हुंदी सी, तां मैनू उस च भी बहुत प्रॉब्लम आती हुंदी सी। मैं पढ़ नहीं पाती हुंदी सी सही ढंग नाल। तां फिर मेरे पेरेंट्स ने मैनू काफ़ी डॉक्टर तो मैडिसन लई, बट मैनू कोई फर्क नहीं पिया। फिर सानू किसी ने दस्सिया कि तुसी डॉक्टर शारदा मैम जी दे हॉस्पिटल च जाओ। तां फिर असी डॉक्टर शारदा मैम जी कोल आए, तां मैम ने मैनू दस्सिया कि तुसी अपना परहेज करो, एक्सरसाइज करो, योगा करो, न्यूडल बर्गर तो परहेज करो, तो फल फ्रूट खाओ, ताज़ियाँ सब्जियां खाओ। तो उन्होंने मैनू 6 महीनों की मैडिसन दी। तो मैं 1-2 बार मैडिसन खाधी तो मैं थोड़ा ठीक सी, बट हुण फिर असी मैम तो दोबारा आए तो हुण उन्होंने मैनू फिर कहा कि बेटा तू फिर 2 महीने मैडिसन खा। हुण मैं अगे नालों पूरी बिल्कुल ठीक हो चुकी हाँ। तो मैं डॉक्टर शारदा मैम जी का बहुत धन्नवाद करदी हाँ कि हुण मैं उन्होंने करके ठीक हुई हाँ। तो अगर किसी को भी एवें दी प्रॉब्लम है, एलर्जी सीजन वगैरह कुछ भी है, तो प्लीज़ डॉक्टर शारदा मैम जी को अपना के ट्रीटमेंट कराओ। थैंक यू।